की चर्चा काफी दिन में हो रही थी और स्वराज से थोड़ी चिंता थी हम लोगों को। लगातार अधिकारी के साथ में और पहले तैयारी करेगी हम लोगों ने, जिससे कि कैसी भी विपदा आए तो लोगों को तकलीफ नहीं हो। ये व्यवस्था हमने पहले ही कर दी थी। मेरे घर करीब 15-17 हज़ार लोगों को तुमने पहले शिफ्ट करवा दिया। फॉर्चुनेटली जो सुन रहे थे पहले इसके बारे में, मौसम विभाग के अधिकारियों के साथ मीटिंग भी हमारी हुई। तमाम राजस्थान गवर्नमेंट चीफ सेक्रेटरी आगे सभी सबने जो तय किया, एहतियात के तौर पर आर्मी के 2 कॉलम बनाए गए और 17 टीमें SDRF की, 8 टीमें थी आपके 25 टीमें लग गई साथ में। फिर आपके जो ये आपदा मित्र बनाए सिविल डिफेंस अच्छी भूमिका सब जगह इस रूप में मैनेजमेंट इस रूप में किया गया, जिससे कि बरसात हुई है, बरसात का थोड़ा लाभ भी मिलता है, किसानों को लाभ मिलता है, पर जानवर को नुकसान हो गया, कच्चे झोपड़े थे उनको नुकसान हुआ, कुछ पक्के मकान थे उनको नुकसान हुआ है। तो SDRF की जो नॉर्म्स है उसके अकॉर्डिंग टू सर्वे हो रहा है, इलेक्ट्रिसिटी कर रहा है, उन सबको मुआवजा दिया जाएगा। ये हमारी तैयारी है। और बाकी जो कुछ नॉर्म्स केंद्र सरकार ने बदल दिए हैं पेमेंट के, उसके कारण से तकलीफ आ रही है। पाला पड़ के पहले अब आपकी चोट और आपकी क्या सड़कों की स्थिति बहुत ही नाजुक बनी है। करीब मैं समझता हूँ 200 करोड़ रुपए कि तो हम लोगों ने जल्दी काम टेकअप कर रहे हैं हम लोग, क्योंकि इसमें कल रात को हम बैठे हुए थे तो सड़कें काफी नुकसान सड़कों का हुआ है, उन सबको वापस मरम्मत करवानी पड़ेगी। वो सब काम सरकार प्रशासन टाइम पे करे। सर 2017 में आप राहुल गांधी के साथ आए थे सांचौर के अंदर बाढ़ पीड़ित, और फिर से उसी गांव के उसी इलाके के अंदर वही हालात है। क्या लगता है सरकार को कोई ऐसा प्लान बनाना चाहिए सांचौर और उसके आसपास के इलाकों में जब भी हैवी रेन होता है इसी तरीके के हालात बन जाते हैं? तो आपके बाढ़ में भी आए थे सोनिया गांधी जी के साथ में, प्रणब मुखर्जी के साथ में, राहुल जी आते रहते हैं। जो हम गुजरात में थे, गुजरात से आपको ठीक याद है, हम सांचौर में आए थे, बिल्कुल ट्रैक्टर बाई रोड हमने गुजरात के दौरान भी किया, जहाँ नुकसान हुआ था। तो सारी जानकारी हम लोगों को है। रास्ते में रुकते भी गए थे हम लोग। बीजेपी के कुछ लोगों ने बदतमीजी भी करी थी, राहुल जी कार पे पत्थर फेंक के थे, याद है आपको। तो ये लोग करते रहते हैं, ये नहीं देखते कि भाई अभी तो ये मौका है, संकटी घड़ी है। तो संकटी घड़ी में तो क्या तो कांग्रेस क्या बीजेपी सब पार्टियों मिलकर सेवा करनी चाहिए पब्लिक की। उस वक्त ही राजनीति करते हैं, पत्र जला दिए, मैं खुद गाड़ी बैठा हुआ था। तो ये अच्छी फितरत नहीं है मेरा मानना है। कि बाकी तो जो कुदरत का जो है वो तो आप देखिए पूरे ग्लोबल वार्मिंग चल रही है दुनिया भर के अंदर, मौसम का मिजाज बदल रहा है, गर्मी का मिजाज बदल रहा है। गर्मी के वक्त में जब बरसात आनी होती है तो देरी जाती है, पहले आ जाती है। मानसून का पूरा जो है अप्रोच बदल गया है देश का, ये तो हम जानते हैं। अमर उजाला अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर YouTube पर सर्च करें अमर उजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी HD क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। अमर उजाला, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।